हेलो पब्लिक, क्या चल रहा है? आज मैं वन ऑफ माय फेवरेट रेसिपी शेयर करता हूँ, दम दाल फ्राई। सुपर सिंपल एंड सुपर डिलिशियस। ये दाल भी इंजीनियरिंग स्टूडेंट जैसा है बिकॉज इन दी एंड इट इज गोना गेट स्मोक्ड। ओके, टू बिगिन विद हम लोग लेते हैं 2 टेबलस्पून ऑफ ऑयल एंड इसको थोड़ा गर्म होने देते हैं। जैसे अपना पेरेंट लोग एफडी में पैसा डालने बोलते हैं, सेइंग अभी करो तो बाद में काम आएगा, वैसे ये ऑयल में 2 रेड चिलीज को थोड़ा फ्राई कर लो। ये अभी नहीं, बाद में काम आएगा। नेक्स्ट हम लोग 4 से 5 ग्रीन चिली डालेगा। मेक श्योर करो कि तेल ज्यादा गर्म होने से पहले आप ग्रीन चिली डालो, नहीं तो दिवाली का फटाके जैसा फूटता है और फिर तेल का पूरा फ्लोरा फाउंटेन हो जाता है। फॉलो दैट अप विद ग्रेटेड जिंजर एंड लव ऑफ माई लाइफ गार्लिक। गार्लिक थोड़ा पिंक होने के बाद उसमें 2 नाइसली स्लाइस्ड कांदा डालेंगे एंड वी लेट इट फ्राई टिल इट बिकम्स ट्रांसलूसेंट। नाउ स्वादानुसार 1.5 चम्मच चिली पाउडर, 1 चम्मच गरम मसाला, 1 चम्मच धनिया पाउडर। इंडियन फूड विदाउट मसाले इज लाइक इंजीनियरिंग विदाउट केटीज। अभी लोग बोलेंगे कि मेरे को तो केटी नहीं आया था, सो आई हैव ओनली वन थिंग टू से, दाल। आई मीन ये डिश का नाम दाल है बोल रहा हूँ। ये मसाला एक 5 to 10 मिनट्स फ्राई होने के बाद वील ऐड अवर टमेटोज, टमाटो या तो टमाटर डिपेंडिंग ऑन हाउ पॉश यू आर। टमाटर थोड़ा फ्राई होने के बाद ढक के पक टिल इट बिकम्स पल्पी। अभी इसमें थोड़ा धनिया / कोथमीर ऐड करते हैं एंड नाउ इट इज टाइम टू पुट द दाल इन दाल फ्राई। पहले तो तुअर दाल और मसूर दाल को मैंने 20 मिनट के लिए पानी में सोक किया, फिर उसमें आधा चम्मच हल्दी, हींग और इनफ वाटर डाल के 4 विसल तक कुकर में कुक कर लिया। फिर वो छाछ बनाने वाला एक लकड़ी होता है, उससे अच्छे से दाल को फेंट लिया। द दाल शुड बी एज स्मूथ एज अ बेबीज बॉटम। आई डोंट थिंक यहाँ पे वो कंपैरिजन अप्रोप्रिएट है। नाउ दैट आई थिंक ऑफ इट, वो कंपैरिजन कहीं भी अप्रोप्रिएट नहीं है। एनीवेज, ऐड दिस दाल टू द मसाला and mix well. Let it come to a boil. Now it's time to add the fry in the dal fry. तड़के के लिए let's take 2 चम्मच of ghee, a very small stick of cinnamon and a couple of pieces of वकलवा। अभी 1 टीस्पून राई और आधा टीस्पून जीरा डाल के थोड़ा फ्राई होने दो। अभी इसमें थोड़ा लाल मिर्च और हींग डाल के अच्छे से फ्राई कर लो। Now we are going to add this beautiful orange तड़का over the dal with some nice fresh green coriander and वो मिर्ची जो हम लोग ने स्टार्टिंग में फ्राई किया था। Also you can add garlic to this तड़का, बट मेरे घर वाले इतना गार्लिक नहीं खाते, इसलिए मैंने दाल थोड़ा सेपरेटली रख के अलग से गार्लिक का तड़का दिया। I have always said, if you find a woman who will kiss you when you have garlic breath, marry her. I mean, if she also wants to, that is. Also, don't do it, it's kind of disgusting. I'm talking about the garlic breath kiss part. Now, as the French say, it's time for the pièce de résistance. We are going to make this dal fry a smoked dal fry. What we have to do is take a couple of big pieces of the coconut shell and light it on fire. केटी क्लियर होने के बाद तुम्हारा टेक्स्ट बुक समझ के जला दो. It would take about 10 to 15 minutes for it to burn well enough for the coconut shell to maintain its structural integrity. Basically वो crumble नहीं होएगा and also have a good amount of ember. Please be very careful when you're doing this. ये घर वर मत जला डालो, फिर मेरे पर नाम नहीं डालने का. As you can see, I am under close supervision by my mother who is keeping an eye on every move that I make like an engineering college invigilator in the exam hall. अभी नारियल का ढक्कन जब बरोबर से जल गया रहेगा, अभी फटफट मूव करने का टाइम आ गया है. स्पेयर कप रेडी रखो एंड वो जलते हुए नारियल के ढक्कन को फटाफट एक कप में डालो, उसमें थोड़ा सा हींग और 1 चम्मच घी डाल के इसको वो दाल के बर्तन के अंदर रख दो एंड अच्छे से ढक दो. ढक्कन बंद करने से पहले फ्लेम बुझाना मत भूलना. अच्छे से 10-15 मिनट ढक के रखो फॉर द स्मोक फ्लेवर टू एंटर द दाल. एक खतरनाक प्रीव्यू देख लेते हैं ढक्कन खोल के. वंस दैट इज डन, यू आर गुड टू गो. दम दाल फ्राई रेडी ब्रो. ये दाल भी दारू, सोशल मीडिया और इंजीनियरिंग की तरह है, ज्यादा कंज्यूम मत करना, वाट लग जाएगा. एनीवे, एंजॉय, बाय.